जय हिंद। ब्रिगेडियर हेमंत महाजन वेलकम्स यू टू अनदर सेशन ऑफ स्वतंत्र वीर सावरकर स्मारक। वी गॉट अ बिट डिलेड बिकॉज ऑफ सम टेक्निकल इश्यूज, दीज हैव बीन रिजॉल्व्ड। वेरी सॉरी फॉर दिस डिले। वी विल स्टार्ट आवर सेशन टुडे विथ कॉन्ग्रेचुलेटिंग ऑल दो स्पोर्ट्समैन हु हैव मेड आवर कंट्री प्राउड। यू मस्ट हैव रेड न्यूज इन टुडेज न्यूज पेपर्स एज वेल एज यस्टरडे टीवी कवरेज that the India as a nation has performed the best, has put up the best performance ever in Olympics. We have won one gold medal, two silver medals, and four bronze medals. Four bronze medals. And the gold medal was an army man, Neeraj Chopra, who did us proud by throwing a javelin to a record high. So we congratulate all these sportsmen. And on behalf of everybody, we congratulate the sportsmen. But what is important is to understand as to how this success was achieved. People like Neeraj Chopra or Bajrang Punia or Rani Rampal, they were definitely talented. There's no doubt on this. But what is important is we as a nation, we as a system did everything possible. We got the best coaches. We got the best nutrition. We exposed them to international competitions. We built them over a program of Mission Olympics 2021, and Army of course contributed quite a lot to it. And there are many stories of slightly unsuccessful people, but who just missed the bronze or a medal by a whisker. But that is what happens in sports. But what is important is that today the nation is celebrating the success of our sportsmen, and we definitely need to be proud of the good work that they have done. But I think what is more important is what is the way ahead. So before I start the topic, I will introduce you today's speaker who was with us last Sunday also. And we had a tremendous response to his session on Ladakh. We had spoken about Ladakh, the infrastructure improvement there, and how is it helping us to counter the Chinese aggression there. And the response was tremendous. We had one of the best ever views on Facebook as well as on the YouTube. I'll introduce the speaker, General Sanjay, once again to you. General is from the Kumaon Regiment, and he served extensively on the Indochina border, on the Indo-Pakistan border. But what is important is that he has won a large number of awards, PVSM, Param Vishishta Seva Medal, AVSM, Ati Vishishta Seva Medal, and what is more important to me, Shaurya Chakra, Sena Medal, VSM. I mean, a list of awards. Obviously, it shows as to how well he's done in his professional career and what an asset he was to the Indian Army. He's taken part in Operation Meghdoot. He's taken part, commanded battalion, brigade, right in the intense areas of counterinsurgency on the China border, etc. So we have a highly qualified person to speak about on this issue. So before I start the session proper with General Sanjay, I would like Sanjay to tell me as to what does he think are the main reasons as to why we succeeded in this Olympics much more than our expectations, and what do you think is the way ahead? And after Sanjay's comments, then we will turn on to our topic of today, infrastructure in the Northeast and opposite the Chinese border. General Sanjay, for your comments. Jai Hind, sir. I think one of the main reasons for India's success is determination, the desire to prove, the desire to succeed, and the commitment. And I think people coming from, some of them coming from the lower rung of the society, is indicative that how a democracy has been deep-rooted, how things are now proliferating across the country. It is not being grabbed only by a few people. So you find in such girls and boys, and I think the men should wake up in India, because the girls have outperformed the boys, but notwithstanding, I think the very fact that the army can take pride in Neeraj's gold medal, and that's a very good sign. I think we were expecting a lot more in shooting and in archery. I think these are two events where somehow we've not been able to perform as much as we could have. Otherwise, we would have, hopefully we should have entered a double digit. We should have gone between 10 and 12. But I'm sure this should prove to be a good foundation. And hereinafter, with the encouragement coming from the Prime Minister, talking to each one of them, the kind of awards and rewards being announced by various states for doing what they have done to the girls and to the boys, I think it's fantastic. This should be a source of inspiration, and heartiest congratulations to all medal winners. But
it next time we should not, if you have got to 7, the aim should be definitely not less than 20 in the next Olympics. If that be so, I think Army can contribute a lot in this, and we must not be anything less than 20, because smaller countries are outperforming India, and now we have arrived. This is a feeling that we have arrived. And if you have arrived, it should be at least 24 in the next Olympics. And as I go along with you, Majan sir, that our teams have performed well. They have proved that they can perform better. And missing by whiskers is part of life. And this is what it matters. Thank you very much. And excellent, heartiest congratulations to the Indian participants in Olympics. Yeah, so, thanks a lot, Sanjay, for your comments. I would also want to add here that a science, you know, and the coaches have played a very important part. Some of my expert friends were telling me that biomechanics is the way the javelin throws his spear, you know, the angle at which he should throw, the kind of leap that he should take, you know. Then our hockey players, I was told that there's a GPS attached to each of the hockey players. So it was told as to how much kilometers had the hockey player traveled in this match. And therefore, it was also decided, so what was his heartbeat when he was running, when he was resting. And I think most important is some very innovative tactics were used by our captains and by our teams. And one of the most innovative, at least I ever heard in my life, because I have had a share of playing games at a company level and battalion level, not more than that. But I was told that in this hockey team, we had rolling substitution rule in which Indian team did 80 substitutions during the match. Just imagine, that means every 1 minute a player was being changed. So I think that is what helped them to keep their intensity at a very high level, because constantly running around for 90 minutes, sprinting and falling back and all, obviously is very tiring, and physical fitness is a very important aspect. And this is one time when we proved, both our men's team as well as hockey team, that in physical fitness also we were not lacking. The sports nutrition, you know, the aerobic capacity, one can go on and on. But let us turn today now, let us rejoice with the success of the country, and let us also hope, and I want to want your wishes also. When I was talking to somebody, he says that today our children are more interested in computer games, and there are schools and colleges which don't have sports ground. So I'm sure, Sanjay, with your best wishes, we are going to start playing sports, not only at a higher level, but at school level, at college level, and sports becomes a important facet in our day-to-day life, because it has been proved beyond doubt that nations which have done well in as superpowers were also good sporting nations. So with this, we will turn on to our topic of today, that is infrastructure of the Chinese, opposite the Chinese border. And for our viewers, I would like to tell you that Chinese border can broadly be divided into 3 parts with respect to India. One is the Ladakh border, about which we spoke last time. Then is the border in Uttarakhand, etc. Then we have a border opposite China in Sikkim. And then, of course, we have the Arunachal Pradesh. So while we have covered Ladakh adequately, but since Sanjay had spoken a lot about tourism last time, I would like to tell our viewers that today there was a news in the paper. Actually, it was yesterday's news that government has done away with inner line permit in Ladakh, and that otherwise one would remember that if you wanted to go as a tourist to Ladakh, you required inner line permit to go into the border areas. Now it is no more required. So that means tourists can very easily, without inner line permit, visit Pangang So Lake, Galwan Valley, Depsang, and all those famous places, Chushul, etc. So that is one important news which I want to tell you, because tourism is a good message to the Chinese. Look at it, our people are visiting Pangang So. While your side of Pangang So, there is nobody except 15-20 bored Chinese soldiers, you know. Okay, so we'll come down to the main topic of today, that is the infrastructure in the Northeast. Now, Northeast today, for viewers, is joined to the mainland by a very narrow strip called the Siliguri Corridor, which is barely 20 to 30 kilometers long and about 200 to 300 kilometers in length. And if that is cut off for any military reason, it creates a problem of the armed forces deployed there and also for the people who are deployed there. So we are doing a lot of things of infrastructure improvement. So Sanjay, I would want to tell our viewers as to what exact improvement has taken place opposite the Arunachal Pradesh border. Please tell us about the horizontal roads, the vertical roads. Then we have bridges coming over the Brahmaputra. Then the railway lines are being extended all over, and the effect that it has on our military preparedness. General Sanjay.
सर, पहले तो मैं बताना चाहूंगा कि जिस प्रकार से मैं लद्दाख में गया और लद्दाख में जाने के बाद जब इस बात का एहसास हुआ कि किस प्रकार से इतने सारे बाइकर कि मैं देख करके दंग रह गया कि जितने बाइकर्स आए या तो ये रोहतांग पास के द्वारा आए या फिर श्रीनगर जोजिला से होते हुए लद्दाख में आए और वाकई दे वर एक्चुअली एंजॉयिंग द ट्रिप टू लद्दाख सबसे पहले, और दूसरे जो फ्लाइट्स वर फुल ऑफ टूरिस्ट, और जैसे आपने कहा कि इनलाइन परमिट नहीं है तो ऑब्वियसली आई कुड सी द टूरिस्ट बाइकिंग फ्रॉम रजांगला वॉर मेमोरियल चुशूर वॉर मेमोरियल कमिंग डाउन टू पेंगांगसो से होते हुए दरबुक से होते हुए चांगला से होते हुए लद्दाख लेह में आना और फिर लेह से फिर खरदुंगला जाना फिर खरदुंगला से होते हुए नुब्रा जाना उधर सब कुछ देख करके आना। आई थिंक ये जो देखने के बाद इस बात का एहसास हुआ कि वाकई सारे के सारे आई वुड से रादर 100% इट वॉज डोमेस्टिक टूरिज्म, बट डोमेस्टिक टूरिज्म फ्लाइट्स फुल इज इंडिकेटेड कि थिंग्स आर लुकिंग ब्राइटर हायर एंड व्हाट बेटर। ये 12th राउंड ऑफ टॉक्स के बाद 4 और 5 अगस्त के वक्त थोड़ा डिसएंगेजमेंट हुआ है और 100% डिसएंगेजमेंट एट गोगरा जाते पेट्रोल पॉइंट 17 अल्फा जहां पर स्टेटस को एंटे अप्रैल 2020 रिस्टोर किया गया है, और ये एक बहुत अच्छी बात है कि कम से कम भारत और चीन के बीच जो बातचीत हुई 14 जुलाई को दोनों विदेश मंत्रियों के बीच और उसके पहले जो 25 जून को वर्किंग मैकेनिज्म और कंसल्टेशन एंड कोऑर्डिनेशन की जो मीट हुई उसके बाद 12th राउंड ऑफ टॉक जो 31 जुलाई को हुए और उसके बाद जिस प्रकार से गोगरा में कंप्लीट डिसएंगेजमेंट मतलब कंप्लीट व्हेन आई से कंप्लीट मीन टोटल जैसे अप्रैल 2020 में स्थिति थी वो स्थिति वापस आ गई, उम्मीद करते हैं उसी प्रकार की स्थिति हॉट स्प्रिंग में भी हो जाएगी, उसी प्रकार की स्थिति देपसांग में भी हो जाएगी, देमचौक में भी, तो जहां जहां पे भी फ्रिक्शन पॉइंट्स हैं, जहां जहां चीन शायद अपना वर्चस्व दिखाने की कोशिश कर रहा था अब चीन को इस बात का एहसास हो गया है कि वो इस तरह कार्रवाई नहीं करेंगे। अगर वो हिंदुस्तान के साथ अच्छे रिश्ते चाहते हैं तो पीस एंड ट्रैंक्विलिटी अलोंग द एलएसी इज अ प्री कंडीशन, उस प्री कंडीशन में भारत ने कहा है रेस्टोरेशन ऑफ स्टेटस को एंटे अप्रैल 2020। तो इतना कहते हुए मैं जैसे आपने कहा कि जो बाकी इंफ्रास्ट्रक्चर है जिस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट लद्दाख में हुआ है और लद्दाख में पहले से भी हो रहा था, शोक डीबीओ रोड जो बन रहा है उसके द्वारा गलवान की तरफ जो जिस तरीके से ब्रिजिंग है बाकी जो दरबुक की तरफ है तांगसे की तरफ है लद्दाख की तरफ से होते हुए पंगांग सोसो मुरारी जितने भी ये इंफ्रास्ट्रक्चर रोड बने हैं बीआरओ जो है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है काफी दिलचस्पी से सड़कें अच्छी बना रहे हैं, ब्लैक टॉप को देख करके बहुत अच्छा लगता है। उसी माफिक जैसे ईस्टर्न लद्दाख में जिस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर पे जोर दिया गया उसी प्रकार उसी माफिक और उसी जोश और जज्बे के साथ जैसे कि रक्षा मंत्री ने पार्लियामेंट में भी कहा कि 61 रोड्स आर समथिंग विच आर वेरी गुड इंडिकेटर कि 61 रोड्स आर अंडर वेरियस स्टेजेस ऑफ कंस्ट्रक्शन और ये कंस्ट्रक्शन के बाद तकरीबन 3000 किलोमीटर की सड़क जो है वो बन जाएगी। या महाजन सर आप कुछ कह रहे थे। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि अगर हम हमारी पहले इसकी बातचीत करें जब हम पहले पोस्ट हो गए थे अरुणाचल प्रदेश वगैरह के अंदर तभी हम देखते थे कि अरुणाचल प्रदेश से जो हमारे रोड थे इंटरनेशनल बॉर्डर से ये तकरीबन कहीं 20 किलोमीटर कभी 25 किलोमीटर मुझे याद है कि हम सियांग में रहते थे सियांग वैली में जाते थे इसके बाद लोहित वैली में जाते थे तो हमें 15-15, 20-20 दिन चलना पड़ता था टू रीच द इंटरनेशनल बॉर्डर, और उसकी तुलना में अगर आप देखें तो चाइनीज जो रोड थे वो हमारी जो ऑल वेदर पासेस है केपांगला है जुरुला है शिवला है। मैं आपके ये जो व्यूअर्स है उनको बता दूं कि अगर चाइना हमारे ऊपर हमला करना चाहता है तो हमेशा ये माना जाता है कि जो पासिस है इंडिया चाइना बॉर्डर के ऊपर वहां से चाइना की फौज अंदर आ सकती है, और इसमें पासिस को दो जगह पे डिवाइड किया जा सकता है, एक तो है ऑल वेदर पासिस यानी कि वो पूरी साल खुली रहती है और कुछ है फेयर वेदर पासिस यानी कि जब बर्फ नहीं होती 6 महीना तभी वो खुली रहती है। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि चाइनीज के रोड ये हमारे पासिस तक आके पहुंचे थे जबकि हमारे रोड काफी पीछे थे, लेकिन अगर आप देखेंगे अभी आप लोहित वैली में देखे सियांग वैली में देखे सियांग में देखे सुबानसिरी में देखे तवांग वगैरह में देखे तो ये रोड्स बहुत आगे गए हुए हैं, और इतना ही नहीं तो इंटर वैली
जो रोड्स जो पहले कभी नहीं थे, आपको अगर सियांग वैली में से सियांग में जाना है तो आपको नीचे आना पड़ता था प्लेन्स ऑफ असम में, और वहां से जाना पड़ता था सुबनसिरी वगैरह में। तो ये जो रोड्स की डेवलपमेंट हुई है कि जो अभी ऑलमोस्ट बॉर्डर तक पहुंचे हैं, इसके बारे में थोड़ा बताइए। और ये जो लैटरल जो मूवमेंट हो रही है जिससे हम इंटर वैली रोड जिसे बोला जाता है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? और तीसरा, ये जो बड़े बड़े ब्रिजेस बने हैं अपने ब्रह्मपुत्रा के ऊपर, बोगी बिल ब्रिज जिसमें से एक है, तो उसकी हमारी सुरक्षा के लिए क्या इम्प्लीकेशंस है? जनरल संजय, ये जितने भी आपने नाम लिए, सियोम, सियांग, सुबनसिरी, लोहित, तवांग, तुलुंगला, ये जितने एरियाज अरुणाचल प्रदेश के हैं, ये तकरीबन सब के सब मैकमोहन लाइन के ऊपर आते हैं। और एक्सेप्ट जो थारगला रीजन जहाँ पे सुंदरोंग चू, जहाँ पे तवांग का एरिया है, जहाँ पे चीन ने 1986-87 में आकर के वो जो सुंदरोंग चू लेकर बैठा हुआ है और जिसको सुलझाने में हमें 10 साल लगे और उसके बाद अब मसला सुलझा इन द सेंस कि वो वहां पर है। बात यह है कि जब मैं पहले, मैं कहूंगा कि आज से तकरीबन 10 साल पहले या 15 साल पहले की बात करें, हम लोग जब गुवाहाटी से निकलते थे या सिलीगुड़ी से इन इलाकों में जाते थे, बहुत वक्त लगता था। यहाँ तक कई बार मुझे अभी भी याद है कि मैं जब डिब्रूगढ़ आता था तो ब्रह्मपुत्र पार करना पड़ता था और ब्रह्मपुत्र पार बोट में पार करते थे और उस बोट में पार करने के बाद फिर हम इधर आते थे। और कई जगह पे लोहित वैली में तो हाथी तक थे कि हाथी के ऊपर बैठ करके हम लोग ट्रांसपोर्ट सामान करते थे। तो इस उस वक्त को देख करके और आज जब हम देखते हैं, मुझे नहीं लगता है ऐसी कोई जगह है जहां हम एक या दो दिन के अंदर नहीं पहुंच पाते। और खासकर जो ब्रिज जैसे बोगी बिल ब्रिज है जिसका उद्घाटन अभी प्रधानमंत्री जी ने 2 साल पहले किया, फर्स्ट क्लास बड़ा ब्रिज, डबल स्टोरी ब्रिज, मतलब रेलवे लाइन प्लस हाईवे, एक्सप्रेस हाईवे। बाकी जो ब्रिजेस हैं, लंबे लंबे ब्रिजेस ब्रह्मपुत्र के ऊपर, आप देख करके जो कनेक्टिविटी, क्योंकि अपने को लगता है ब्रिजेस की कनेक्टिविटी है, अभी जो बोगीबील की मैं बात करूं, 5 ही किलोमीटर लंबा ब्रिज होगा, तो उस 5 किलोमीटर में बोट में पार करने के लिए मुझे पहले उधर उतरना पड़ता था, उसके बाद हम सब इकट्ठे होते थे, उसके बाद जो बोट उस तरफ गई है वो वापस आएगी और फिर उसमें फिर सबने बैठना है, चढ़ना है, फिर यकीन करना है। कई बार रेत जो इतनी ज्यादा हो जाती थी कि बोट वहां पे ग्राउंडेड हो जाते थे आगे। अब आप देखिएगा, आप डिब्रूगढ़ रेलवे स्टेशन से या डिब्रूगढ़ एयरपोर्ट से सीधा बोगीबील आते हैं, ट्रक इस तरफ और सीधा के सीधा अलोंग के लिए चल देते हैं। तो आप जो कनेक्टिविटी है उसका महत्व तब समझा जाता है। और आजकल के और वही नहीं, रेलवे कनेक्टिविटी राइट फ्रॉम दिल्ली कमिंग टू शिलापत्थर से तो ट्रेन जाती है डिब्रूगढ़, ट्रेन जा रही है ईटानगर, ट्रेन जा रही है मणिपुर। अंदाजा लगा सकते हैं कि नागालैंड इज कनेक्टेड, असम इज इंटायरली कनेक्टेड, अरुणाचल प्रदेश इज कनेक्टेड, मिजोरम इज कनेक्टेड। सो ऑल दिस कनेक्टिंग कनेक्शन जो रेलवे के साथ हो रहे हैं, एक तो उससे पूरे हिंदुस्तान में जो एक मतलब लगता है कि एक है और हम लोग बड़े फ्रीली एक जगह से जुड़े। उसके अलावा रोड्स जो BRO ने या सिविल रोड्स जो वहां पे लगे, व्हाट लवली रोड्स, मतलब आश्चर्य होता है देख करके कि 4 लेन्स, कहीं कहीं 6 लेन रोड, इतने स्पीड से गाड़ियां चल रही होती हैं और उससे लॉजिस्टिक्स जो है उसमें बड़ा जबरदस्त फर्क पड़ा है। और लॉजिस्टिक्स उस इलाके में पहुंचने में, चाहे आप माघू वैली में कहें, चाहे तवांग में कहें, सियोम में कहें, सुबनसिरी में कहें या लोहित वैली में कहें, सब जगह, चाहे वालोंग में कहें, तो मतलब सब जगह जिस तरीके से कनेक्टिविटी आई है उससे जो पहले आप जैसे कह रहे थे 7 दिन और 8 दिन और 10 दिन लगते थे, अब मैं कह रहा हूँ चंद एक 2 दिन। यही नहीं, आप सेला में टनल बन रहा है, नेचेफू में टनल बन रहा है, मतलब तवांग को जाने के लिए 2 टनल्स आएंगे। ये टनल्स अगर कोई इस सड़क पे पहले गया है, नेचेफू के ऊपर इतना वो क्या उसको बोलते हैं बादल, इतने बादल और इतनी धुंध होती है कि आपको नजर ही नहीं आता है सामने से गाड़ी आ रही है इधर से और एक्सीडेंट प्रोन होता है। उसको देखते हो पूरा का पूरा टनल बन रहा है और इट बी ए वर्ल्ड क्लास टनल, जिस तरीके से अटल टनल बना है रोहतांग पास में उस मापे, जिस प्रकार से जोजीला में टनल बन रहा है उस मापे टनल, उसके बाद सेला पास पूरा का पूरा टोटली कवर्ड विद स्नो और आपको कुछ नजर नहीं आता है, धुंध और बर्फ गिर रहे, मतलब एक्सीडेंट और प्लस गाड़ियां स्किड करती है। अब वो गाड़ियां स्किड नहीं करेंगी, वो चेन लगाओ उसको फिर रोको, चेन लगाने के बाद उसको आगे जाओ। तो ये जो चीजें होती है जिससे पूरा वक्त गुजरता है, ड्राइवर परेशान तंग हो जाता है, सांस लेने की दिक्कत आ रही है, हाथ काम नहीं कर रहे हैं।
अब कुछ नहीं, अब आप आराम से अपनी गाड़ी में बैठिएगा, जहां पे खराब है वो टनल के 24/7 365 डेज कनेक्टिविटी, जब सारे इलाकों में मुझे लगता है 2022 या 2023 तक सब एवरीबॉडी विल बी कनेक्टेड। 3000 किलोमीटर ऑफ रोड बन रहे हैं जिसमें से 1500 किलोमीटर रोड ऑलरेडी बन चुके हैं, कई एक लद्दाख में, कई अरुणाचल प्रदेश में, कई हिमाचल प्रदेश में, कई सिक्किम में और कई अरुणाचल प्रदेश में, तो ये सारे उत्तराखंड में, ये सारे के सारे जो स्टेट्स इनका बॉर्डर चाइना के साथ है, कनेक्टिविटी इज नाउ इंप्रूविंग। पहले सोच थी कि भाई हम अगर कनेक्टिविटी करेंगे तो चीन आ जाएगा, अब सोच उल्टी हो गई है कि हम सब जगह आगे बैठे हैं, तो देखेंगे कौन आता है, किसकी हिम्मत है हम लोगों के आने। तो वो जो जोश जज्बा और एटीट्यूडनल चेंज जो आया है, मुझे लगता है उससे सबकी हौसला अफजाई हुई है, वहाँ के लोगों का जो स्तर है रहने का उसमें उछाल आया है, वहाँ के लोग जो पूरे हिंदुस्तान में घूम रहे हैं फिर रहे, उनको ऐसे लगता है पूरा देश हमारा है, वो कट ऑफ नहीं है। तो सिलीगुड़ी कॉरिडोर की आप बात करें, 200 किलोमीटर लंबा कॉरिडोर, 60 किलोमीटर लंबा, एटलीस्ट नैरो 17 किलोमीटर होंगी, तो सबके में से ट्रेन जा रहे हैं, एक्सप्रेसवे जा रहे हैं, तो जिस तरीके से पूरा ऑल द सेवन सिस्टर्स आर कनेक्टेड, वाह, मतलब वाकई एक तरीके से आपको लगेगा अगर आप कहीं भी जाए कि किस प्रकार से कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर, चाहे वो यही नहीं, आप एयरपोर्ट्स देखिए। शायद कुछ कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम हमारी हुई है, मुझे जनरल संजय कुलकर्णी की आवाज नहीं आ रही है, शायद आप मेरी आवाज देख रहे हैं, मेरी आवाज को सुन रहे होंगे। मैं ये बोलना चाहता हूं कि जब तक जनरल संजय के साथ हम फिर कनेक्ट नहीं होते, तब तक मैं ये बोलना चाहूंगा कि जब हम रोड्स की बात करते हैं, यहाँ पे रोड्स इंप्रूवमेंट क्यों होने चाहिए, हमारे रोड्स बॉर्डर तक क्यों जाने चाहिए, क्योंकि सेना को उनकी बड़ी गाड़ियां होती है, उनकी तोहफे होती है, उनके बड़े शस्त्र होते हैं, एंटी एयरक्राफ्ट डिफेंस सिस्टम होती है, इसे मूव करना है तो रोड की जरूरत पड़ती है, जब लड़ाई होती है तो एम्बुलेशन की जरूरत पड़ती है, राशन की जरूरत पड़ती है, तो उसके लिए भी हमें रोड की जरूरत पड़ती है। अगर एक किसी वैली के अंदर लड़ाई चल रही है, सियांग के अंदर जैसे 1962 में हुई थी, उसके बाद कुछ ट्रुप्स हमें वहां पे रश करने हैं सियांग वैली से, तो उसके लिए रोड की जरूरत पड़ती है। और जो लेफ्टिनेंट जनरल संजय बात कर रहे थे ब्रिजेस की और टनल्स की, मैं इसके ऊपर ये बोलना चाहूंगा कि ब्रिजेस जो ब्रह्मपुत्रा के है, इसकी इम्पोर्टेंस बहुत ही ज्यादा है, क्योंकि जो इंडियन आर्मी है, अगर आप ईशान्य भारत को देखेंगे, नॉर्थ ईस्ट इंडिया को देखेंगे, तो आपको नजर आएगा कि जो ब्रह्मपुत्रा नदी उसके सेंटर के बीच में से जाती है और ये नॉर्थ ईस्ट को दो हिस्से में डिवाइड करती है, जैसे हम बोलते हैं नॉर्थ ऑफ ब्रह्मपुत्रा और साउथ ऑफ ब्रह्मपुत्रा। और इंडियन आर्मी के बहुत सारे ट्रुप्स जो है ये साउथ ऑफ ब्रह्मपुत्रा है, क्योंकि मणिपुर के अंदर है, मिजोरम, नागालैंड जो नीचे वाले भाग है वहां पे है। और अगर जरूरत पड़े तो ये भी प्लान होता है कि ये जो ट्रुप्स बाकी के जगह के ऊपर अभी बॉर्डर गार्डिंग रोल के ऊपर है या एंटी इंसर्जेंसी रोल के ऊपर है, जरूरत पड़े तो उनको भी चाइनीज बॉर्डर की तरफ ले जाने की जरूरत पड़ेगी। तो उसके लिए जो ब्रिजेस है ब्रह्मपुत्रा के ऊपर, इसका बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि ब्रह्मपुत्रा नदी को बोट से क्रॉस करना कितनी डिफिकल्ट बात हो सकती है आप समझ सकते हैं। तो इसलिए इस ब्रिजेस की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। अभी 4 ब्रिजेस बने हैं ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर। और अगर अभी जनरल संजय अपने लाइन पे आ गए होंगे तो मैं उनको ये पूछना चाहूंगा कि ये जो एडवांस लैंडिंग ग्राउंड बन रहे हैं, जो एयरफील्ड्स और बने हुए हैं, जो हेलीपैड्स और बने हुए हैं, और एक ये भी बात सामने आई है कि ब्रह्मपुत्रा के ऊपर तो हमारे ब्रिजेस जो है वो नदी के ऊपर है, लेकिन ब्रह्मपुत्रा नदी के नीचे से हम एक टनल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि अगर ब्रिजेस को लड़ाई के दौरान कुछ डैमेज हो जाता है तो हमें हमारी मूवमेंट कोई रोक नहीं पाएगा, क्योंकि हम जमीन के नीचे से आएंगे। तो जनरल संजय, अगर आप मेरी बातचीत सुन रहे हैं, तो इम्पोर्टेंस ऑफ टनल ऑन द ब्रह्मपुत्रा रूट, और उसके बाद ये जो एडवांस लैंडिंग डाउन हेलीपैड के बारे में, और तीसरा सिलीगुड़ी कॉरिडोर को बाईपास करने के लिए अभी हम वाया म्यांमार आने की कोशिश कर रहे हैं, अभी हम वाया बांग्लादेश आने की कोशिश कर रहे हैं, तो थोड़ा इसके ऊपर आप बताएं जनरल संजय, अगर आप लाइन पे आए हैं तो। सर कुलकर्णी सर हैव डिस्कनेक्टेड सर। अच्छा ओके, अगर वो लाइन पे आते हैं तो मुझे बता देना। ओके कोई बात नहीं,
Yes, connecting. हाँ संजय आप फिर आ जाइए. I think you got disconnected. Just connect yourself again. Now you can come. I've come. Okay. हाँ या वी कैन सी यू संजय अगेन. वेलकम बैक. मैं आपसे सवाल ये कर रहा था कि जब हमारी कनेक्शन टूट गई थी कि ये जो एडवांस लैंडिंग ग्राउंड्स है जो एयरफील्ड्स है इसके सिवाय हम एक टनल बना रहे हैं कि ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर ब्रिज होना तो एक बात हो गई, लेकिन ब्रह्मपुत्र नदी के नीचे से अगर हम टनल बना के अगर इस नदी को पार कर सकते हैं तो हमारी कैपेबिलिटी बढ़ सकती है. और तीसरा पॉइंट है कि ये जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर है जो एक एकमात्र कॉरिडोर है जो ईशान्य भारत को कनेक्ट करता है मेन इंडिया के साथ, तो इसे बाईपास करने के लिए हम वाया बांग्लादेश या वाया म्यांमार आने का सोच रहे हैं. खास तो म्यांमार से वाया सितवे और मिजोरम से हम कनेक्ट हो सकते हैं, और बांग्लादेश से है तो रिवर से कनेक्ट हो सकते हैं. तो थोड़ा सा ये एयरफील्ड्स, एडवांस लैंडिंग ग्राउंड्स, टनलिंग जो नदी के नीचे हो रही है और बाईपासिंग द डिलेमा ऑफ अपना जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर है, थोड़ा इस विषय के ऊपर आपकी कमेंट्स फॉरवर्ड करिए. जनरल संजय. सर ये जो पहले तो ब्रह्मपुत्र जो 3000 किलोमीटर लंबी नदी है, तकरीबन 900 के आसपास किलोमीटर हिंदुस्तान की भी, और उसके बाद तकरीबन 300 किलोमीटर ये बांग्लादेश में जाती है, और इसका अधिकतर जो नदी है ये चीन के द्वारा आती है. तो ये जो और जिस प्रकार से चीन इनके ऊपर धीरे धीरे बनके बांध बना रहा है और वो बांध से बिजली पैदा करने की कोशिश कर रहा है, वो बांध से सिंचाई की ओर ध्यान दे रहा है, तो उससे जो है हम लोगों को नीचे जो है दिक्कत होगी. कई बार हम लोगों को लगा है कि ब्रह्मपुत्र जो है जिसमें तकरीबन मैं नदी नहीं वो तो एक समुन्द्र के माफिक नजर आता है, और वो समुन्द्र जो है कई बार सूखा में लगता है और बिल्कुल पानी कम होता जाता है. तो इससे शक जरूर हुआ कि चीन जो है इस ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर चंद एक बांध बना करके इसका जो पानी है डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहा है, और वो अपने बिजली पैदा करने के लिए और अपने इरिगेशन के लिए कर रहे हैं, और खास कर जो पानी है वो भेज रहा है अपने सिंकियांग प्रोविंस की ओर. तो ये चीजों को देखते हुए जरूर मैं कहूंगा कि धीरे धीरे करके हम लोग भी ऑल्टरनेटिव में जा रहे हैं कि किस प्रकार से ब्रह्मपुत्र जो है चाहे रन ऑफ द वाटर डैम हो और ऊपर से पानी आ रहा होगा, लेकिन उसको कैसे हमने सुधारना है, कैसे हमने वाटरवे बनाने हैं, और किस प्रकार से जैसे आपने कहा कि सिलीगुड़ी कॉरिडोर 200 किलोमीटर लंबा, 60 किलोमीटर वाइड एंड एट इट्स नैरोएस्ट 17 किलोमीटर. जिस प्रकार से डोकलम में जो हुआ और डोकलम में जिस प्रकार से जो लॉन्ग स्टैंड ऑफ जो 72 डेज का हुआ, और उस स्टैंड ऑफ का खास मकसद चीन का यही था कि किस प्रकार से वो सिलीगुड़ी कॉरिडोर को थ्रेटन कर सकता है. तो उस चीज को मद्देनजर रखते हुए हम जरूर चाहे बांग्लादेश से हो म्यांमार से हो कोशिश करें कि ऑल्टरनेटिव हो सकते हैं, ऑल्टरनेटिव जरूर होंगे, लेकिन सिलीगुड़ी कॉरिडोर जो है उसका ऑल्टरनेटिव मतलब इट इज वेरी वेरी एक्सपेंसिव बट डूएबल. और हम लोगों ने यकीन करना है कि सेफ्टी ऑफ दिस कॉरिडोर, चाहे बांग्लादेश साउथ में है, चीन आपके नॉर्थ में है, भूटान है, नेपाल है, इट इज सराउंडेड फ्रॉम ऑल साइड, बट नॉट विथस्टैंडिंग इट इज द ओनली लाइफ लाइन ऑफ आवर टू द सेवन सिस्टर्स, एंड ऑल दी सेवन सिस्टर्स का जो लाइफ लाइन है वो इधर से है. तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हमने लाइफ लाइन भी गार्ड करना है, और धीरे धीरे ऑल्टरनेट मे बी वाटरवे, मे बी टनलिंग, मे बी अंडरग्राउंड. अब जैसे ब्रह्मपुत्र जैसे मैं कहा समुद्र के मापिक है, why not if we can tunnel at some places and be able to get across, it be a big boon so that we don't have to worry, it is 24/7. जिस प्रकार से बोगी व्हील जिसकी हम बात कर रहे थे उसके कनेक्टिविटी से मैं कह रहा हूं, मैं कई बार बाय एयर आता था, डिब्रूगढ़ उतरता था, डिब्रूगढ़ से मैं नॉर्थ बैंक पे रुकता था, नॉर्थ बैंक पे इंतजार करता था, फिर साउथ बैंक पे एक घंटा लगता था उस बोट में आने के लिए, जबकि रीजनेबल स्पीड बोट, ऐसे नहीं कि चप्पू वाले बोट, रीजनेबली स्पीड बोट विद मोटर एंड एवरीथिंग, एक घंटा. उसके बाद फिर यहाँ पे ट्रांसफर जो सामान आया है, सब कोई आ रहे हैं, छुट्टी जा रहे हैं, आ रहे हैं, आपका लॉजिस्टिक्स है सब कुछ, फिर उसको ट्रांसफर करना, उसको अनलोड करना, फिर गाड़ियों में बैठना, फिर जा, क्या वक्त. और अब 7 मिनट, कैन यू इमेजिन 7 मिनट्स यू कैन गेट अक्रॉस फ्रॉम वन साइड टू द अदर साइड,
जहां पे आपको देर से दो घंटे या तीन घंटे आपके बर्बाद होते थे, वहां सात से दस मिनट में आप इस पार। सो दिस इज द काइंड ऑफ रेवोल्यूशन दैट इज टेकिंग प्लेस इन इंफ्रास्ट्रक्चर ऑन आवर साइड। वक्त जरूर लगता है, बिकॉज इन चीजों को बनाने में, उनको लाने में, पानी में, उस तरह के टेक्नोलॉजी को यकीन करना कि कोई धस ना जाए, कोई खराब ना हो जाए, पेयर्स बनाने में, उसको सूखने में, सुखाने में वक्त लगता है। लेकिन जिस प्रकार से अब हम लोग DRO, सिविल ऑर्गेनाइजेशन, बॉर्डर डेवलपमेंट फंड, ये जितने सब मिलकर के जो बना रहे हैं, उसके बाद आपको मैं यकीन दिला सकता हूं और पूरे देशवासी जो सुन रहे हैं यकीन दिला कि जिस प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर नॉर्थ ईस्ट में बन रहा है, और खास करके चाइना बॉर्डर को मद्देनजर रखते हुए जबरदस्त डेवलपमेंट हो रहा है, और यही एक कारण है कि चीन और भारत के बीच में अनबन का एक बहुत बड़ा कारण है इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि भारत इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है, जो हमारा एरिया है, हम कुछ भी कर सकते हैं इस चीज को मद्देनजर रखते हुए। या महाजन साहब, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि आपने इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर तो बहुत सारी चीजें बताई है, बहुत सारी प्रोग्रेस हो रही है और भी होगी, लेकिन मेरा एक और सवाल है। एक तो पहले जो इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूवमेंट हो रही है सिक्किम के अंदर, थोड़ा उसके बारे में बताइए, और दूसरा जो उत्तराखंड है उसके बारे में बताइए, और इसके सिवाय आपने अरुणाचल प्रदेश में तो बहुत सर्विस की हुई, आपने वहां पे डिवीजन वगैरह कमांड की है, और आपको पता है कि हमारी जो बॉर्डर एरियाज है वहां पे हमारी जो मतलब जो लोग रहते हैं, काफी सारा इलाका है इंटरनेशनल बॉर्डर से मैकमोन लाइन के हमारे तरफ से जहाँ पे कोई हैबिटेशन नहीं है। तो बहुत बार ये बातचीत हुई है कि जो हमारे रिटायर्ड सोल्जर्स होते हैं उन्हें वहां पे बसाया जाए, और इस प्रकार ताकि वो अगर वहां पे रहे तो वो हमारे लिए आंख और कान का काम कर सकते हैं, हमारे लिए अर्ली वार्निंग बोल सकते हैं, और अगर वहां पे हम टूरिज्म को आगे डेवलप करना कर सकते हैं कि समझ लीजिए जैसे अभी हम टूरिस्ट को अलाउ कर रहे हैं पेंगोंग सो लेक जाने के लिए, तो हम टूरिस्ट को जो हमारी आगे वाली पोस्ट है टूटिंग है गेलिंग है या तवांग के आगे या बुमला पास है, तो वहां पे क्यों नहीं भेज सकते हैं। तो ये दो चीजें, एक तो सेटलिंग और एक्सर्विसमैन इन द बॉर्डर एरियाज, और मैं आपके व्यूअर्स को बता दूं कि इस प्रकार से एक्सर्विसमैन को सेटल करने का प्रयोग हुआ था काफी साल पहले अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स के अंदर। आपको पता है कि सिर्फ 27 आइलैंड्स ही है 570 में से जिसपे हम लोग रहते हैं, तो जो सबसे सदर्न मोस्ट आइलैंड है जिसे निकोबार आइलैंड, ग्रेट निकोबार आइलैंड बोलते हैं, वहां पे काफी सारे सोल्जर्स को सेटल किया था, इंक्लूडिंग मेरी पलटन के एक 7 मराठा लाइट इन्फेंट्री जिस पलटन से मैं हूँ, मेरे एक जवान जो एक्चुअली है परभणी के वहां पे सेटल हुए है, तो वो काफी सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट रहा था। तो इस प्रकार से एक सर्विसमैन है या पुलिस रिटायर्ड लोग है या सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस के ईशान्य भारत के ही लोग है, इनको अगर हम बॉर्डर एरिया में सेटल करें तो उसका सुरक्षा के ऊपर किस प्रकार से हमें फायदा होगा, और इसके सिवाय जो इंफ्रास्ट्रक्चर ऑफ सिक्किम एज वेल एज उत्तराखंड। जनरल संजय, जो आप कह रहे हैं इसको ऑलरेडी होम एंड हर्थ बटालियन करके रेज हुई है, और ये होम एंड हर्थ बटालियन आर सन्स ऑफ द सॉइल, मतलब वही के जो रहने वाले हैं और वही के जो पूर्व सैनिक हैं उनको भर्ती किया जाता है, क्योंकि कई बार होता है कि सैनिक तकरीबन 40-42 साल के उम्र में ही रिटायर होकर के आ जाता है, और उसमें काम करने की क्षमता तकरीबन 60-65 साल तक आराम से रहती है। तो उन लड़कों को जो पूर्व सैनिक हैं उनको होम एंड हर्थ बटालियंस में लिया जाता है, और ये कार्रवाई ऑलरेडी शुरू है, उसमें टेरिटोरियल आर्मी जिसे बोलते हैं उनमें इनको लेकर के भर्ती करके ये सब जगह पे काम कर रहे हैं, और ये एक गुड स्ट्रेटेजिक एसेट्स कि वहीं के रहने वाले हैं, उनको एडमिनिस्ट्रेटिव कोई दिक्कत नहीं है, उनकी भी देखभाल होती है और वो अपने परिवार की भी देखभाल कर सकते हैं, उनका खाना पीना, उनका हेल्थ केयर, उनका एजुकेशन, उसके ऊपर भी जोर दिया जाता है, प्लस वो हमारी भी सबकी वो पूरे फॉर टेरिटोरियल इंटेग्रिटी एंड द सॉवरेनिटी ऑफ द नेशन उसमें भी वो मदद करते हैं। जहां तक कि मैं कहूँ कि चीन के जो एक रेलवे लाइन आई है जिसके बारे में हमें बताऊंगा, क्योंकि आपने इस्तेमाल किया शब्द टूटिंग का, तो नियाची करके जगह है जहाँ पे शी जिनपिंग जो है वहां पे गए, और पहली बार चीन के राष्ट्रपति उस इलाके में गए, और ये जो लासा से नियाची लाइन आ रही है तकरीबन 400 किलोमीटर और तकरीबन 80 किलोमीटर की रफ्तार से आ रही है, 7 घंटे में ये तय कर रहे हैं उस सड़क को, ये तकरीबन टूटिंग से सिर्फ 40 किलोमीटर ही दूर है।
मतलब आप लगा सकते हैं कि रेलवे लाइन जो चीन की आई है, जो शब्द आपने इस्तेमाल किया टूटिंग का, वहां से न्याक्ची जो है तकरीबन 40 से 60 किलोमीटर की दरमियान ही उसका फैसला रह गया है। तो उस प्रकार से वो रेलवे, और हम लोग भी अब टूटिंग तक, पता नहीं आपके वक्त में क्या होता था, अब तो मैं जब उधर से आया, मैं आराम से गाड़ी में बैठ करके वहां तक आराम से जाता था और वहां से, तो अपना भी रोड बन गया है वो, उन्होंने बोला। अब उसी माफिक यादोंग करके जगह है जो चुंबी वैली में सिक्किम के बीच में है, उधर भी अब चीन ने अपनी रेलवे लाइन बीच में ले आया है। तो यादोंग तक वो कनेक्टेड है, यहाँ पे न्याक्ची तक कनेक्टेड है, वहां से लासा से वो शिगात्से तक, मतलब नेपाल की तरफ जाने के लिए वो अपना काठमांडू की ओर लाइन बिछाने की कोशिश कर रहा है। तो उस उन सबको मद्देनजर रखते हुए हम लोगों ने भी अपने इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर जबरदस्त जोड़ दिया है और यकीन किया है कि जिस प्रकार से अब हमारी रेलवे लाइन अब ईटानगर जाने लगी है, हमारी रेलवे लाइन अब मणिपुर में जाने लग गई है, हमारी रेलवे लाइन अब डिब्रूगढ़, पहले लंबे रूट से आती थी, अब शॉर्ट रूट सीलापत्थर से सीधी डिब्रूगढ़ जा रही, तो फर्क जरूर पड़ा है, इसमें कोई शक नहीं। पर अगेन जैसे बार बार हम लोग कहते हैं कि कैपेसिटी बिल्डिंग टेक्स टाइम, कोई भी चीज इतनी आसानी से नहीं बनती, बहुत वक्त लगता है, और भारत एक लोकतंत्र देश होने के नाते वक्त ज्यादा लगता है, और वो एक ऑटोक्रेटिक देश होने के नाते वहाँ वक्त कम लगता है, वहां पे तो आदमी ने एक डंडा लेके खड़ा हो जाने के सारे काम करेंगे। हिंदुस्तान में ऐसे नहीं होता है, तो हिंदुस्तान एक लोकतंत्र होने के नाते एक रूल ऑफ लॉ को मद्देनजर और सब तरीके से ध्यान में रखते हुए काम करने के थोड़ा वक्त है। बट जिस माफिक इंफ्रास्ट्रक्चर और जिस माफिक, जैसे मैं कहा होम एंड अर्थ बटालियन है, जिस माफिक वहाँ के लोगों को हम लोग एम्प्लॉय करके यकीन कर रहे हैं, आईज एंड ईयर्स का काम कर रहे हैं और पूरा का पूरा कर रहे हैं, इसके अलावा धीरे धीरे करके प्लांटेशन, मतलब वो वहाँ पर रहेंगे भी, जिस प्रकार से चीन मॉडल विलेजेस बना रहा है, चाहे वो लोंगजू के सामने हो या फिर न्याक्ची में हो, चाहे फिर वो अपने ऑपोजिट बुमला हो, हमारे भी जो पूरा इलाका जो है, अगर आप अभी तवांग में जाकर के देखेंगे जिस प्रकार से डेवलपमेंट तवांग में हो रहा है, जिस प्रकार से डेवलपमेंट ईटानगर में हो रहा है, जिस प्रकार से डेवलपमेंट अलोंग अवलोंग में हो रहा है, तो उससे आपको इस बात का आभास हो जाएगा कि सारे अरुणाचल प्रदेश, जिसको चीन सदर्न टिबेट कहता है, और चीन का इस 90,000 स्क्वायर किलोमीटर इलाके के ऊपर उसकी नजर है, वो किस प्रकार से कोशिश करने की बार बार, जो अनबन है दोनों देशों के बीच में वो है 90,000 स्क्वायर किलोमीटर, जो जिसको वो सदर्न टिबेट कहता है और हम अरुणाचल प्रदेश कहते हैं, और तवांग जो है वो एक और अनदर हॉट पॉइंट है, क्योंकि वहां की जो छठे दलाई लामा है, अभी के जो हिज होलीनेस दलाई लामा है वो 14th दलाई लामा है, जो छठे दलाई लामा थे वो पैदा हुए थे तवांग में, और वो जो मॉनेस्ट्री तवांग की है उनके वक्त बनी है, तो उनका मानना है कि ये भी हमारा इलाका है, तो चलो वो उनका मानना अलग रहा, हमारे पास आज है और हमारे पास पूरे वक्त रहेगा, इसमें भी कोई शक नहीं, लेकिन इन सब कनेक्टिविटी जो है वो बहुत जरूरी थी, उसके कारण। अब आप उत्तराखंड की बात करें, 250 किलोमीटर का जो इलाका है वो हिमाचल प्रदेश का चीन के साथ लगता है, 350 किलोमीटर जो इलाका है वो उत्तराखंड का वो चीन के साथ लगता है, तो चीन जो है बाराहोटी में, चीन जो है नेपाल के द्वारा लिपु लेख में, इस प्रकार कहीं ना कहीं उकसाता रहता है, अभी बीच में नेपाल को उकसाया लिपु लेख और काला पानी को लेकर के, वहां पर भी अभी अगर देखें आप, हम लोग जब मानसरोवर की यात्रा पहले करते थे काफी दिन लगते थे, और अब आप देखिएगा कि दिल्ली से आप पिथौरागढ़ जो 500 किलोमीटर का ही रास्ता है, आप या तो छोटा फ्लाइट लेके जा सकते हैं, या सवेरे आप निकले दिल्ली से आप शाम तक पिथौरागढ़ पहुंच जाएंगे, और उसके बाद जिस प्रकार से जो आगे जाने का है तकरीबन 5 किलोमीटर शॉर्ट ऑफ द लिपु लेक जो पास है, उसके सिर्फ 5 किलोमीटर आगे वहां तक सड़क बन रही है, और वही सड़क का उद्घाटन करने के लिए जब रक्षा मंत्री पहुंचे थे, उसके बाद जो जिस प्रकार से नेपाल और चीन ने मिलकर के हल्ला किया उस काला पानी और लिपु लेक और लेकर के, तो ये सब, तो उधर उत्तराखंड में भी पूरी तैयारी, हिमाचल प्रदेश में भी पूरे का पूरा जो बॉर्डर है उसके साथ, सिक्किम में भी, अरुणाचल प्रदेश में भी, और लद्दाख में भी, यानी कि वेस्टर्न सेक्टर, सेंट्रल सेक्टर एंड द ईस्टर्न सेक्टर, सब में इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के काफी कुछ मेहनत की जा रही है, काफी कुछ बन रहा है, लेकिन मैं यही कहूंगा कि अपना जो इलाका है यहाँ बारिश बहुत होती है, अपना जो इलाका है बर्फ बहुत गिरती है, अपना जो इलाका है यहाँ पे बहुत पेड़ है,
और इसके कारण जो है ये जो जो एनवायरमेंट है वो अलग है। बनिस्पत चीन का जो है वो एरिया जो है वो तकरीबन फ्लैट है, वहाँ पे बारिश थोड़ी कम होती है, वहाँ पे बर्फ थोड़ी कम गिरती है, तो उनका मेंटेनेंस जो है कंपैरेटिवली कम होता है। हमारे यहाँ पानी जो है एक बहुत बड़ा नुकसान पहुँचाता है सड़कों को, और वो सड़कें जो है क्योंकि मैं कहूँगा एक तो ये फ्लैश फ्लड्स में, क्लाउड बर्स्ट में, और जिस तरीके से बर्फ गिरी है उस पिघलने के बाद बहुत हमारे हर साल बहुत हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर्स ऑफ रोड जो है वो या तो बह जाते हैं या खराब हो जाते हैं। इस सीजन में तो वो ब्लैक टॉप लगेंगे, अगले सीजन में अगर आप गए आपको लगेगा यहाँ पे सड़क थी, कहाँ है वो सड़क, सड़क ही नहीं नजर आएगी आपको, सिर्फ पत्थर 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 ग्रेवल नजर आएगा। तो मेंटेनेंस हमारी तरफ थोड़ा कॉस्ट ज्यादा है, लेकिन उसके बावजूद भी मेहनत काफी हो रही है, चाहे वो उत्तराखंड में हो, चाहे वो हिमाचल प्रदेश में हो, चाहे वो सिक्किम में हो। सिक्किम में जो नॉर्थ सिक्किम कहते हैं उसके उस तरफ पहले जाने में काफी दिक्कत आती है, हम लोग सिक्किम मतलब नथुला ही समझते हैं कि भाई गैंगटॉक से हम नथुला चले गए, तो नॉर्थ सिक्किम जो है जहाँ पे चुमाधाम का पूरा जो एरिया है वो उधर जाने के लिए काफी जबरदस्त सड़कें बनी है। और जो उत्तराखंड में मैंने जैसे कहा 5 किलोमीटर शॉर्ट ऑफ द पाथ तक सड़क बनी है, लवली ब्रिजेस अभी लेट और पूरी सड़कें बनी, हिमाचल प्रदेश में सड़कें बनी, तो ऑल आर इंटीरियर एरियाज आर नाउ कनेक्टेड, इट हैज गिवन अ बूस्ट टू टूरिज्म, इट हैज गिवन अ बूस्ट टू द लोकल पॉपुलेशन टू बी एबल टू इंटरैक्ट विद द रेस्ट ऑफ द कंट्री। तो ये भी आप हिमाचल में आपको आश्चर्य होगा कि जिस प्रकार से आलू की खेती होती है, आलू आपको आश्चर्य होगा कि इतने जबरदस्त आलू जितने हम ये खरीदते हैं लेके पैकेट से, ये सारा का सारा जो आलू है वो वहां पे उगता है और बहुत बढ़िया, और सारा का सारा अपने यहाँ पे फैक्ट्री में जाकर के उनके चिप्स बन के पूरे हिंदुस्तान में और एक्सपोर्ट करते हैं। तो ये जो कनेक्टिविटी से हुआ है, ये जो क्योंकि कनेक्टिविटी हुई हम अपनी टेक्नोलॉजी वहाँ के जो लोकल लोग हैं उनको दे सकते थे, और उसके कारण एग्रीकल्चर ग्रोथ हुआ, उनके कारण उनके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ा, तो ये सब का सब जो है ये इसीलिए हुआ क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर हम लोगों ने पिछले तकरीबन मैं कहूँगा 7-8 साल 10 साल के अंदर बहुत जबरदस्त जोर है इंफ्रास्ट्रक्चर का। या मालिक सर अभी हमारा आपसे बातचीत करने का दिल और आगे चाहता है, लेकिन हमारा जो समय ये खत्म हो रहा है, तो मैं आप अभी सिर्फ देखता हूँ कि हमारे जो व्यूअर्स है उसमें से कोई क्वेश्चंस आ गए हैं क्या। काफी सारे व्यूअर्स नजर आ रहे हैं मुझे, रविंद्र बिवलकर जी जय हिंद बोल रहे हैं, भास्कर शर्मा जी वंदे मातरम बोल रहे हैं, साक्षी अग्रवाल जी जय हिंद बोल रहे हैं, मनोज बंडोपंत कुंवर जय हिंद बोल रहे हैं, शिरीष पाठक जी जय भारती, पार्थ पार्थिम जी है, प्रताप ओगले जी है, सचिन देशमुख, उदय अग्निहोत्री, बहुत सारे लोग हैं, लेकिन मुझे क्वेश्चन कोई नजर नहीं आ रहा है। तो मैं आपसे सिर्फ अभी एक लास्ट वाला सवाल पूछूंगा, इसलिए कि अभी हमारा समय खत्म हो रहा है, कि अभी अभी हम जुलाई के अगस्त के महीने में है, तो आगे आने वाले दिनों में आप सोचते हैं कि चाइना का जो हमारा ये जो इंटरनेशनल बॉर्डर है लद्दाख या बाकी जगह साथ लगा हुआ, यहाँ पर इनकी बिहेवियर कैसे लगेगी, किस प्रकार की बिहेवियर आप प्रेडिक्ट करते हैं, और हमारा जो रोड मैप है चाइना को न्यूट्रलाइज करने के लिए ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम, इसमें हमने क्या क्या और करना चाहिए, कुछ 5 सबसे बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट। जनरल संजय, सबसे बड़ी बात तो हम लोगों ने मानना चाहिए कि चीन जो है एक बड़ा देश है, चीन के जो जीडीपी है हमसे तकरीबन अब आज की तारीख में 5 गुना ज्यादा है, कॉम्प्रिहेंसिव नेशनल पार्क काफी होने के बावजूद, उसके बावजूद भी हम कहेंगे उसके बावजूद भी चीन मैसेज कहिएगा चीन के ऊपर विश्वास करना जो है बहुत कठिन है, हम लोगों को सतर्क रहना बहुत जरूरी है, ट्रस्ट बट वेरीफाई ये बहुत जरूरी है। जब तक हम लोग सतर्क नहीं रहेंगे, जब तक हम विजिलेंट नहीं रहेंगे, जब तक हम पूरी तैयारी के साथ नहीं रहेंगे, चीन हमारे ऊपर हर हमेशा दबाव बनाए रखेगा, क्योंकि चीन का मकसद जो है वो है टू बी एबल टू सबड्यू द एनिमी विदाउट अ फाइट, द सुप्रीम आर्ट ऑफ वॉर इज टू सबड्यू द एनिमी विदाउट अ फाइट। चीन हमारा दुश्मन है और रहेगा, चीन को लगता है कि हिंदुस्तान को हर हमेशा उसके आसपास उसने ऐसे देश अब इकट्ठे कर रखे हैं जिनको वो बिल्कुल उधार लेकर के उनको डेट में रख दिया है, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे अब धीरे धीरे करके म्यांमार के ऊपर जोर, धीरे धीरे करके नेपाल और श्रीलंका पे जो, ये सब देश जो है चीन सोचता है कि भारत उभरे ना, भारत
जो जिसमें जो ताकत है उस ताकत को कैसे दबाया जा सकता है और वो कैसे उभर सकते हैं, वो कैसे चमक सकते हैं, वो कैसे अमेरिका के साथ टक्कर लेकर के, शी जिनपिंग का मानना है कि 2050 तक चीन जो है वो अमेरिका को टक्कर देने की काबिलियत रखता है। लेकिन भारत जो है वो वाकई भारत की जो अपनी स्ट्रेंथ है उस स्ट्रेंथ को हमने एक्सप्लॉइट करना चाहिए। और हमारी स्ट्रेंथ है डेमोक्रेसी, हमारी स्ट्रेंथ है लोकतंत्र, हमारा देश में एक जो एक मैं कहूँगा टैलेंट जो है और एक जिज्ञासा, जो जज्बा, जो जोश है वो हमने, भारत के बीच में हम लोगों ने दो भाषाएं नहीं बोलनी चाहिए, हम सब ने इकट्ठा लेकर के नेशन कम फर्स्ट ऑलवेज एंड एवरी टाइम, इफ दैट बी द स्पिरिट आई डोंट थिंक एनीबॉडी कैन स्टॉप इंडिया फ्रॉम डेवलपिंग और गोइंग अहेड। लेकिन चीन जो है हर हमेशा इस तरह की कार्रवाई करता रहेगा, चीन के साथ हमें सतर्क रहना है, वी हैव टू कीप अ पाउडर ड्राई और एक्सपेक्टिंग की बातचीत से कुछ सुलझेगा, जरूर सुलझेगा, लेकिन चीन से खतरा हर हमेशा रहेगा, इसमें कोई शक नहीं, जिसके लिए हमें सतर्क रहना और तैयार रहना हमेशा जरूरी रहेगा। जय हिंद। थैंक यू संजय, दिल लगता था कि ये शायद जो हमारी डिस्कशन है और आगे कंटिन्यू करते रहे, लेकिन समय खत्म हो रहा है, इसलिए मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आज हमारे साथ आए और आपने ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव हो रहा है नॉर्थ ईस्ट के अंदर उसके बारे में बताया, रोड्स है, रेलवेज है, एडवांस लैंडिंग ग्राउंड्स है, हेलीपैड्स है, इसका वहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन है उनको तो बहुत अच्छा फायदा होता है, लेकिन आर्म फोर्सेस को भी फायदा होता है लड़ाई के लिए, तो ये फायदा काफी बढ़ रहा है और हम अच्छी तरह से प्रोग्रेस कर रहे हैं। लेकिन मैं अभी अंत में इतना ही कहना चाहूंगा कि जिस प्रकार से ओलंपिक के अंदर, मिशन ओलंपिक के अंदर हमने एक टीम के मुताबिक काम किया था, कोचेस थे, न्यूट्रिशनिस्ट थे, साइंटिस्ट थे, स्पोर्ट्समैन थे, और उन्होंने काम करने इकट्ठा काम करके उन्होंने एक बहुत अच्छा सक्सेस अचीव किया, तो उसी प्रकार का आज हमारे देश को इकट्ठा होके एक फोकस्ड अप्रोच तैयार करके चाइना के खिलाफ जो हमारी सब जो कमजोरियां है उसे और मजबूत करनी पड़ेगी, ताकि चाइना का जो चैलेंज है, जैसे जनरल संजय कुलकर्णी जी ने बोला कि ये काफी देर चलेगा, ये चाइना हमारा एनिमी नंबर वन है, इसके बारे में बहुत बातचीत हुई है, चाइना हमें तंग करता रहेगा, चाइना पाकिस्तान की मदद लेगा, तो वी हैव टू कीप ऑन इम्प्रूविंग आवर कैपेबिलिटीज, वी हैव टू कीप ऑन इम्प्रूविंग आवर मॉडर्नाइजेशन ऑफ आवर आर्म फोर्सेज, और मोस्ट इम्पोर्टेंट ये है कि पूरा देश अगर इकट्ठा होके, जैसे जनरल संजय ने बोला कि हम अगर कि देश के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, ये सवाल आप कर सकते हैं, और देश जिस फील्ड में आप काम कर रहे हैं उसमें अगर आप वर्ल्ड क्लास होकर काम करेंगे तो हमारी इकोनॉमी प्रॉस्पर होगी, जिससे हमारा देश अच्छा होगा, जिससे हमारी चाइना के साथ लड़ने की कैपेबिलिटी ये बहुत अच्छी होगी। तो ऑल दैट रिमेंस फॉर मी नाउ इज टू थैंक जनरल संजय कुलकर्णी फॉर अ वेरी इल्यूमिनेटिंग सेशन ऑन इंप्रूवमेंट ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर अपोजिट द चाइनीज बॉर्डर एंड द इम्पैक्ट दैट इट हैज on India's fighting a successful war against China. मैं सबको आपसे इतना ही निवेदन करना चाहता हूँ कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो उसे लाइक करिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करिए। थैंक यू, धन्यवाद, और थैंक्स वंस अगेन लेफ्टिनेंट जनरल संजय कुलकर्णी, और जय हिंद। जय हिंद सर, जय हिंद।